ಪ್ರಿಯ ವೀಕ್ಷಕರೇ, C9 ಕನ್ನಡ ಸುದ್ದಿವಾಹಿನಿಗೆ ಸ್ವಾಗತ. ನಾನು ನಿಮ್ಮ ಸುಮಾ ಪಾಟೀಲ್. ಬೀದರ್ನ ಪೂಜ್ಯ ಡಾಕ್ಟರ್ ಚನ್ನಬಸವ ಪಟ್ಟದೇವರ ರಂಗಮಂದಿರದಲ್ಲಿ ಬೀರ್ ಸಿಂಗ್ ಅವರ ನೇತೃತ್ವದಲ್ಲಿ ಏಕಶಾಮ ಮುಖೇಶ್ ಜಿಕೆ ನಾಮ ಶೀರ್ಷಿಕೆ ಅಡಿಯಲ್ಲಿ ಹಾಗೂ ಕಾರ್ಗಿಲ್ ವಿಜಯ ದಿವಸ ಬೆಳ್ಳಿ ಮಹೋತ್ಸವ ನಿಮಿತ್ತ ಸಂಗೀತ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮ ಹಮ್ಮಿಕೊಳ್ಳಲಾಯಿತು. ಕಾರ್ಯಕ್ರಮಕ್ಕೆ ನಿಜಾಮರ 9ನೇ ವಂಶಸ್ಥರಾದ ಹೈನೇಸ್ ನವಾಬ್ ರೋನಕ್ ಯಾರ್ ಖಾನ್ ಅವರು ಚಾಲನೆ ನೀಡಿದರು. ಕಾರ್ಯಕ್ರಮದಲ್ಲಿ ಹೈದರಾಬಾದ್, ಬೀದರ್ ಸೇರಿದಂತೆ ಬೇರೆ ಜಿಲ್ಲೆಯ ಸಂಗೀತ ಕಲಾವಿದರು ಕಾರ್ಯಕ್ರಮದಲ್ಲಿ ಹಳೆ ಹಿಂದಿ ಹಾಡುಗಳನ್ನು ಹಾಡುವ ಮೂಲಕ ರಂಗಮಂದಿರದಲ್ಲಿ ನೆರವಿದ್ದವರಿಗೆ ಸಂಗೀತದ ರಸದೌತಣವನ್ನು ಉಣಬಡಿಸಿದರು. ಕಾರ್ಯಕ್ರಮದಲ್ಲಿ ಸಂಗೀತ ದಿಗ್ಗಜರಾದ ಮುಖೇಶ್ ಕೆ ಕುಮಾರ್, ಎಂ ಕಪೂರ್, ಕುಮಾರ್ ಸಾನು, ಆಶಾ ಭೋಸ್ಲೆ, SP ಬಾಲಸುಬ್ರಹ್ಮಣ್ಯ ಸೇರಿದಂತೆ ಇನ್ನಿತರ ಹಾಡುಗಳನ್ನು ಹಾಡಿದರು. ಕಾರ್ಯಕ್ರಮದ ಬಗ್ಗೆ ಬೀದರ್ ಬಗ್ಗೆ ಹೈನೇಸ್ ನವಾಬ್ ರೋನಕ್ ಯಾರ್ ಖಾನ್ ಅವರು ಮಾತನಾಡಿ ಮೆಚ್ಚುಗೆಯನ್ನು ವ್ಯಕ್ತಪಡಿಸಿದರು. ಹೈದರಾಬಾದ್ನಲ್ಲಿ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮವಾಗಿದ್ದಾಗ ಅಲ್ಲಿ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮದಲ್ಲಿ ಭಾಗವಾಗಿದ್ದೆ. ಇವತ್ತು ಬೀರು ಸಿಂಗ್ ಅವರ ಸಂಗೀತ ರಸಮಂಜರಿ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮ ಆಯೋಜಿಸಿದ್ದು ಇವರ ಪ್ರಯತ್ನಕ್ಕೆ ನಿಜಕ್ಕೂ ಒಳ್ಳೆಯದಾಗಿದ್ದು ಕಲಾವಿದರಿಗೆ ವೇದಿಕೆ ಕಲ್ಪಿಸಿದ್ದಾರೆ. ಸಂಗೀತ ಕಲಾವಿದರಿಗೆ ಕಲೆಗೆ ನೀಡುವ ಪ್ರೋತ್ಸಾಹ ಮೆಚ್ಚುವಂತಾಗಿದ್ದು ಇವರ ನೇತೃತ್ವದಲ್ಲಿ ಇನ್ನೂ ದೊಡ್ಡ ಪ್ರಮಾಣದಲ್ಲಿ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮ ಆಗಲಿ ಎಂದರು. ಈ ಕುರಿತಾಗಿ ಬೀರು ಸಿಂಗ್ ಅವರು ಮಾತನಾಡಿ, ಕಾರ್ಗಿಲ್ ವಿಜಯ ದಿವಸ ಹಾಗೂ ಏಕೆ ಶಾ ಮುಖೇಶ್ ಜಿಕೆ ನಾಮ ಸಂಗೀತ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮ ನಿಮಿತ್ತ ನವಾಬ್ ರೋನಕ್ ಯಾರ್ ಖಾನ್ ಸಾಹೇಬರು ಕಾರ್ಯಕ್ರಮಕ್ಕೆ ಬಂದಿದ್ದು ನಿಜಕ್ಕೂ ಖುಷಿ ಕೊಟ್ಟಿದೆ. ಕಾರ್ಯಕ್ರಮ ಮುಗಿಯುವವರೆಗೂ ವೇದಿಕೆ ಮೇಲೆ ಕುಳಿತು ಎಲ್ಲಾ ಕಲಾವಿದರಿಗೆ ಪ್ರೋತ್ಸಾಹಿಸಿದರೆ ಎಂದು ಸಂಗೀತ ಕಲಾವಿದರಿಗೆ ಹೆಚ್ಚಿನ ಪ್ರೋತ್ಸಾಹದ ಅಗತ್ಯವಿದೆ. ಇನ್ನೂ ದೊಡ್ಡ ಪ್ರಮಾಣದಲ್ಲಿ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮ ಮಾಡುವ ಯೋಜನೆ ಹೊಂದಿದ್ದು ಈ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮದ ಯಶಸ್ವಿಗೆ ಸಹಕರಿಸಿದ ಎಲ್ಲರಿಗೂ ಕೃತಜ್ಞತೆ ಸಲ್ಲಿಸಿದರು. ವರದಿಗಾರರು ರೋಹನ್ ಮನೋಹರ್, ಬೀದರ್. Lady whose house it is the youngest daughter of Maharaja Patiala. And they're all mostly Sardars out there, and she's a 52nd daughter, and she's a little older than me, to call a friend. But everybody in a family is a friend of mine. Her children who are about my age are my friend, and so is the mother. So I've spent a lot of, and that's a huge family, and it's all mostly 90% Sardars out there. So it's nice to connect with Sardars out here, so close to Hyderabad. And Bidar was part of Hyderabad, which was my family's dynasty, which is the Asif Jai dynasty, which ruled here non-stop from something like 1724, now being the third centenary. And the first Nizam, he came here, the founder Nizam, he came here in 1713 also, but he went back and came, and he consistently stayed here from 1724. This is so I'm quite happy to be here. Because this is a part of Hyderabad and nobody realizes that. It was a part of Hyderabad, sorry. Now there's no Hyderabad princely state anymore. So, I've been selected by the family as head. So I couldn't be called the Nizam of Hyderabad because the princely Hyderabad is not there from 1948. And so now the family's chosen me as the head of the family. So family being the Asif Jai dynasty, the family of that, the ruling family, they have chosen me. So they have designated me or recognized me as the ninth Nizam of the Asif Jai dynasty. So with that connection, I would like to come more to Bidar because this is on a different state. This is in Karnataka. A lot of people in my state, Telangana, don't realize this was part of Hyderabad. They just think Hyderabad city is Hyderabad city. They don't realize that Aurangabad was also part of Hyderabad, though that's in Maharashtra. That was the original capital earlier. And so I'm very happy to be connecting with the community here. I went to the Gurdwara. It was very, very impressive. I met all the priests, and thanks to Mr. Biru Singh, that he introduced me to anyone. They felicitated me with a shawl and lot of whatever, like a memento for being there, and they showered a lot of love and affection and what would I say? I'm forgetting the word, so I'll. मैं बीरू सिंह बीदर, प्रॉपर बीदर से हूँ, सभी को पता है. आज बीदर के लिए, बीदर शहर के लिए बहुत ही बड़ी बात थी. आज सिल्वर जुबली का जो है 99 का जो कारगिल युद्ध हुआ था, उसका प्रबंधन में भी जो है कार्यक्रम चला. लेकिन एक शाम मुकेश के नाम के कार्यक्रम में नवाब साहब जो है यहाँ पे आए, हमारे बीदर वालों के लिए ये बहुत बड़ी बात है. और पहली बार हम बहुत हिम्मत करके लेके आए उनको उतना मतलब पता भी नहीं है, वो उनकी बात भी सही है, लेकिन बीदर के लिए तो एक बहुत बड़ी बात है. ये पहली बार है. इसके बाद में नवाब साहब को और कोई भी लाएंगे, लाना भी चाहिए. और अच्छे आदमी है. मेरी मुलाकात जो है आज आगा मुजफ्फर से हैदराबाद में हुई थी इसी संगीत के माध्यम से. तो 2-3 दफे हम मिले. हमको मैं फिर मुजफ्फर साहब से रिक्वेस्ट करा कि अगर नवाब साहब को लाए तो हमारे बिदर के लिए बहुत अच्छी बात है, आप लाइए, मैं एक प्रोग्राम कर रहा हूँ.
और उनके कुछ बैनर्स वगैरह भी उधर लगे हैं। चीफ गेस्ट में आप यहाँ पे मौजूद हैं और बहुत अच्छा प्रोग्राम करा। हमको सबको पता है, कोई एक गाना गाया देख के चले गए, तो वो कम से कम लगभग हमारे पूरे कार्यक्रम में यहाँ पे मौजूद थे। हम उनके बहुत बहुत धन्यवाद हैं। और मुजफ्फर आगा also I thank him for convincing me to come here. ओके थैंक यू सर। तो ये जो आज की शाम मुकेश के नाम जो आप सभी ने हमको सहयोग दिया, अगर मुझे आप पूरे लोगों का, मीडिया का जैसे आज सहयोग मिला, हमारे काउंसलर बच्चन साहब का, सभी लोग यहाँ पे आए और सभी अनेक के नमूने में आए, सभी से तो नहीं मुलाकात करा सकते, लेकिन सभी लोगों का सहयोग अगर रहा, मुजफ्फर साहब की टीम जब तक हैदराबाद में, वो हमको याद करते रहेंगे। हम जरूर ऐसे प्रोग्राम जरूर करेंगे आने वाले दिनों में। आपको ये वादा कर सकते हैं कि 24 दिसंबर में रफी साहब का जन्मदिन होता है, वो भी इसी तरीके से मनाएंगे, इससे भी जोर से मनाएंगे, रैली के तौर से मनाएंगे, रैली के तौर से यहाँ पे आएंगे। उसके बाद में एक शाम रफी का नाम ये कार्यक्रम दिसंबर 24 को आप सभी लोगों के सहयोग से होगा, ऐसी आशा करते हुए मेरे शब्द को मैं विराम देता हूँ। और नवाब साहब को जो हैदराबाद से आए हमारे प्रोग्राम के लिए बहुत बहुत उनका धन्यवाद और बहुत बहुत उनको वेलकम। बिदर, हाय बिदर। हाय, नमस्कार, सलाम, सत श्री अकाल एंड गुड इवनिंग बिदर। इट वाज अ वंडरफुल इवनिंग हियर। बहुत अच्छा लगा। जैसे हमें 2-3 साल से यहाँ पे आ रहे हैं और हम लोग नेशनल वाइड भी प्रोग्राम कर चुके हैं, और जिनमें से हमने जैसे कोयले में से हीरा तराश के निकाला था, उसी तौर पे बीरू सिंह साहब को हमने वहाँ बुलवाया था हैदराबाद। तो नेशनल ट्रेनिंग में भी आपने हिस्सा लिया था और वहाँ पे हैदराबाद में उन्होंने प्राइड ऑफ तेलंगाना वेटरन्स में दूसरा मुकाम हासिल किया था। दैट्स हाउ हम लोग इसमें कनेक्टेड है, और फ्यूचर में भी हम बहुत सारे प्रोग्राम मिलकर साथ करेंगे। और कमिंग बैक टू आज का प्रोग्राम, मैं बहुत तहे दिल से शुक्रिया अदा करना चाहूँगा रौनक यार खान साहब का। He is the 9th Nizam of Pasabjahi dynasty. We convinced him a lot, and we are really thankful to him because he took his precious time out of his hectic schedule. So उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया। एंड आज के प्रोग्राम का परफॉर्मेंस तो कंसिस्टेंटली बीरू सिंह का बढ़ता ही जा रहा है। तो इसी महीने की 31 को हम रफ़ी साहब की पुण्यतिथि के मौके पे एक प्रोग्राम रख रहे हैं हैदराबाद में, जिसमें खास तौर पे बीरू सिंह साहब को वहाँ बुलाया जा रहा है, उनका वहाँ पे सम्मान होगा। थैंक यू एंड गुड इवनिंग बीरर। और यहाँ पे हम बहुत बड़ा एक विल रॉक ऑन अ वेरी गुड शो हियर नेशनल वाइड। थैंक यू सो मच। मेरा नाम आगा मुजफ्फरुद्दीन है। आई एम मैनेजिंग डायरेक्टर ग्रासहोपर्स स्पोर्ट्स एंड एंटरटेनमेंट इनकॉर्पोरेशन।